everyone. Today we have to do the properties of a carbon. The two main properties of a carbon is first is a tetravalent nature and second is a catenation. So firstly we discuss about a tetravalent nature. Tetra meaning is a 4 and valent meaning is a valency. So firstly we discuss about the definition of a tetravalency. Carbon can neither lose nor gain 4 electrons to attain octet. कार्बन ना तो 4 इलेक्ट्रॉन्स को लूज़ कर सकता है, ना ही 4 इलेक्ट्रॉन्स को गेन कर सकता है कि वो अपनी ऑक्टेट को अटेन करे. डज इट शेयर 4 इलेक्ट्रॉन्स विद अदर एटम, बट ये अपने 4 इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करता है दूसरे एटम्स के साथ. दिस कैरेक्टरिस्टिक ऑफ कार्बन बाय वर्च्यू ऑफ विच इट फॉर्म 4 कोवलेंट बॉन्ड, इट इज़ कॉल्ड टेट्रावेलेंसी ऑफ अ कार्बन. कार्बन की ये स्पेशलिटी, कैरेक्टरिस्टिक का मीनिंग होता है स्पेशलिटी, जिसके थ्रू वो 4 कोवलेंट कम बॉन्ड्स को क्रिएट करे. एंड देन हम इसी प्रॉपर्टी को टेट्रावेलेंसी कहते हैं कार्बन की. सो इसे हम एक पिक्चर से डिपिक्ट मैंने यहाँ पर किया है. आई होप आप इजली अंडरस्टैंड कर सको इस चीज़ को. सो ये कार्बन का एक एटम है, ठीक है. कार्बन के एलिमेंट में हमें पता है कि कार्बन की इलेक्ट्रॉनिक कन्फिग्रेशन है 2 and 4. सो इट कैन हैव अ 4 इलेक्ट्रॉन इन अ वैलेंट शेल. सो कार्बन में 4 यहाँ पर वैलेंट शेल्स होते हैं, 1 2 3 4. और समटाइम्स इट कैन फिल्ड बाय अ कार्बन एटम, हाइड्रोजन एटम, क्लोरीन एटम, फ्लोरीन एटम. सो कई बार ये जो पोजीशंस हैं कार्बन एटम्स के साथ फिल की जाती हैं, हाइड्रोजन एटम्स के साथ फिल की जाती हैं, क्लोरीन एटम्स के साथ फिल की जाती हैं और फ्लोरीन एटम्स के साथ फिल की जाती हैं. सो टू फिल 4 वैलेंसी ऑफ अ कार्बन, इन 4 वैलेंसीज को फिल करने के लिए हम डिफरेंट एलिमेंट्स की हेल्प से इन्हें फिल करते हैं, लाइक फ्लोरीन, क्लोरीन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन एंड सो ऑन. मोस्ट ऑफ द टाइम फिल बाय अ कार्बन and hydrogen, but mostly the position of this valency is filled by a carbon atom and hydrogen atom. ज़्यादातर जो ये valencies, ये positions हैं, इन्हें कार्बन एटम या फिर हाइड्रोजन एटम फिल करते हैं. बट इफ़ समटाइम्स फिल्ड बाय क्लोरीन एंड फ्लोरीन, बट कई बार क्या होता है इन पोजीशंस को क्लोरीन फिल कर लेता है और फ्लोरीन फिल करता है. बाय एडिंग दीज एलिमेंट्स प्रॉपर्टी ऑफ कंपाउंड विल चेंज. इन एलिमेंट्स को ऐड करने से जो कम्प्लीटली प्रॉपर्टी होती है कंपाउंड की वो बिल्कुल ही चेंज हो जाती है. सो प्रॉपर्टी इज़ अ चेंज बाय एडिंग दीज एलिमेंट्स कॉम्बिनेशंस इज वी कॉल्ड फंक्शनल ग्रुप. और इन एलिमेंट्स के अटैच होने से जब कार्बन की कंपाउंड की प्रॉपर्टी चेंज होती है तो हम उसे फंक्शनल ग्रुप बोलते हैं. सो ये आपका जो कंसेप्ट है फर्स्ट टेट्रावेलेंसी वो यहाँ तक है. नाउ सेकेंडली वी डिस्कस अबाउट द कैटिनेशन. सो कैटिनेशन के बारे में स्टूडेंट्स सब पढ़ते हैं. कैटिनेशन क्या है? द प्रॉपर्टी ऑफ अ कार्बन ड्यू टू विच इट कैन अटैच विद मोर कार्बन्स एंड फॉर्म लॉन्ग स्ट्रेट ब्रांच चेन एंड साइक्लिक चेन. दिस इज़ ऑल्सो प्रॉपर्टी ऑफ अ कार्बन. ये भी कार्बन की ही प्रॉपर्टी है जिसमें कार्बन दूसरे कार्बन के साथ अटैच होकर लॉन्ग चेन में क्रिएट होता है, स्ट्रेट चेन में क्रिएट होता है, ब्रांच चेन में क्रिएट होता है या फिर साइक्लिक चेन में क्रिएट होता है. सो यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल के थ्रू आपको ठीक है समझाने की यहाँ कोशिश की है. मे बी आप इजली से अंडरस्टैंड कर सको कि लाइक जैसे ये जो डॉट्स हैं, ठीक है, ये कार्बन है, ये कार्बन की लॉन्ग चेन बन रही है. यहाँ पर अगर कार्बन्स को राउंड शेप में ऐसे फॉर्म किया जाए तो ये राउंड चेन है कार्बन की. लाइक दिस वे if carbon is attached in a straight chain, so first carbon, second, third, fourth, sixth, सेवन्थ, 8, 9, 10. सो यहाँ पर 10 कार्बन्स को अटैच किया है. सो यहाँ पर स्ट्रेट चेन की फॉर्मेशन हुई है. सेकेंडली कार्बन नंबर 1 2 3 4 5 6 कार्बन्स तो स्ट्रेट चेन है, बट फोर्थ कार्बन से दोबारा से ठीक है यहाँ पर चेन क्रिएट हुई है. सो इसे ब्रांच चेन कहा जाता है. थर्डली साइक्लिक चेन है, ये कार्बन की साइकिल का रिंग यहाँ पर बन रही है साइकिल की. कार्बन 1 2 3 4 5 6 कार्बन की रिंग यहाँ पर क्रिएट हुई है. दिस इज़ अ साइक्लिक चेन. एंड समटाइम्स वी मेक कॉम्बिनेशंस टू फॉर्म बॉन्ड लाइक एटम्स एंड फॉर्म नंबर ऑफ बॉन्ड्स. दे कैन फॉर्म लॉन्ग स्ट्रेट चेन और ब्रांच चेन. सो सेम एटम्स के
साथ कंबाइन करके ये चेन्स को क्रिएट करते हैं. सो कार्बन एंड इट्स कंपाउंड, इफ 2 कार्बन्स आर अटैच, देन वी से दैट दिस इज अ फॉर्मेशन ऑफ अ C2 is make here. When 3 carbons is attached, C3 formation is created. When 4 carbon is attached, here is a 5 carbons attached, like numbering is a carbon 1 2 3 4 5. So C5 is created here. Now different कार्बन्स के अटैच होने से चेन में उनके कंपाउंड्स भी डिफरेंट ही क्रिएट होते हैं. सो द टेंडेंसी ऑफ एन एटम टू फॉर्म सिंगल कोवलेंट बॉन्ड विद लाइक एटम्स, जब ये सिंगल कोवलेंट एटम्स बॉन्ड्स बनाते हैं अपने ही एटम्स के जैसे इनके सेम एटम्स हैं, एंड फॉर्म लॉन्ग स्ट्रेट ब्रांच चेन साइक्लिक चेन विद एटम्स, और इनकी जो चेन्स बनती हैं, लॉन्ग चेन बनती है, स्ट्रेट चेन बनती है, ब्रांच चेन बनती है, साइक्लिक चेन बनती है, एंड इस प्रॉपर्टी को ही हम कैटिनेशन बोलते हैं. सो नाउ द कंप्लीट डेफिनेशन ऑफ द कैटिनेशन इज द टेंडेंसी ऑफ एन एटम टू form single covalent bond with like atoms and form long straight branch chain cyclic chain with atoms. This is known as a catenation. So students, आज हमने प्रॉपर्टीज़ ही डिस्कस की हैं कार्बन की. सो थैंक यू वेरी मच.